क्या आप जानते हैं आजकल लोग शादियों में गाड़ियों की तरह हेलीकॉप्टर बुक कर रहे हैं। आखिर इसमें कितने रुपए का खर्च आता है। और हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल आजकल खेती करने के लिए भी किया जाने लगा है। क्या इन हेलीकॉप्टर को बुक करना इतना सस्ता हो गया कि हर कोई इनका इस्तेमाल कर रहा है। चलिए जानते हैं। दोस्तों, लग्जरी एयरबस कंपनी के हेलीकॉप्टर की कीमत 100 करोड़ रुपए तक होती है। लेकिन आजकल कई प्राइवेट कंपनी के ऐसे हेलीकॉप्टर भी हैं जो 5 से 10 करोड़ रुपए में आ जाते हैं। इन हेलीकॉप्टर में ज्यादा से ज्यादा 2 से 4 लोग बैठ सकते हैं। और ये वही हेलीकॉप्टर है जिनको आजकल सस्ते में गाड़ियों की तरह बुक किया जा रहा है। और इन हेलीकॉप्टर को दिन के हिसाब से नहीं बल्कि घंटों के हिसाब से बुक करना पड़ता है। इन हेलीकॉप्टर को कम से कम 2 घंटे के लिए बुक करना होता है। इन छोटे हेलीकॉप्टर को बुक करने में 2 से 2.5 लाख रुपए का खर्च आता है। वहीं 2 घंटे से ज्यादा बुक करने पर हर घंटे